हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग? होप आप लोग अच्छे होंगे। तो आज अपने पास आया है रेडमी का 5G मॉडल, रेडमी 12 5G। तो इसमें दिक्कत है, फास्ट बूट ऑटो में ले रहा है। तो इसको हम सबसे पहले हम फ्लैश करके ट्राई करेंगे कि इसमें कोई एरर तो नहीं आ रहा है। तो एरर नहीं आने के बाद हम इसमें हार्डवेयर डायग्नोस करेंगे। हमें पता चला इसमें रैम की दिक्कत है। रैम चेंज करने के बाद, फ्लैश करने के बाद 100% ये सेट ऑन हो गया। तो इसके बाद हम इसको कस्टमर को हैंड ओवर करेंगे और जल्दी से 50 के कंप्लीट करा दो।